हेलो दोस्तों, आज आप लोगों का हेल्थ बिफोर इलनेस यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग अडूसा के बारे में जानेंगे, जो कि एक पौधा है। इस पौधे की मदद से हम लोगों का खांसी, सर्दी, जुकाम, सिर्फ गले में खराश होना, ये सब चीज़ ठीक होता है। इस वीडियो में आज आप लोग जानेंगे कि कैसे इसका हम लोग जूस बनाकर घर में पियेंगे। पहले इसको साफ़ कर लें पानी में धो के। उसके बाद थोड़ा सा तुलसी पत्ता को तोड़ लें, जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा है। उसके बाद आप लोग अदरक और काली मिर्च लें, फिर इसको बढ़िया से कूट लें। इसके बाद इसको अपने इंडक्शन हीटर में जो है उसमें थोड़ा सा गर्म कर लें। फिर इसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाएं और फिर आप लोगों का जो शरबत है, जो जूस है,